मैंने राइटिंग माय क्वेश्चंस आई वाज लाइक ये ओटीटी के वड़ा पाव बन चुके हैं विक्रांत. वड़ा पाव नहीं, आलू. वड़ा पाव में भी आलू जाता है, इधर सब्जी में भी आलू जाता है, राइस में भी आलू जाता है, फास्ट फूड में भी जाता है. सो आलू. वेलकम टू द शो. हाउ हैव यू बीन? आई हैव बीन ग्रेट यार, थैंक्स फॉर हैविंग मी हियर. थैंक यू सो मच. No, so the producers came back to me and they said, "Yeah, research ke hisab se it seems like 2020 baaki sab logon ke liye kuch raha hoga. Vikrant ke liye to killer year hai. Picture gin nahi pa rahe hum log. Main bola kitni picture release hogi inki. So, what is it like to be that guy in this year? Yeah, there's a huge sense of gratification. Obviously, you know, you said it like it's been really tough on most people, including you know me and my family too, like anyone else. Shuru mein to pehle samajh mein aaya nahi ho kya raha hai. And but then initially it was like okay you know lockdown hai matlab koi bahar jayega nahi, so I really enjoyed the first 2 months spending time with my family because unfortunately pichle kuch saalon se main ghar walon ke sath zyada time nahi bita pa raha tha. And but then slowly steadily you know unfortunately I also ended up losing 6 people I knew because of COVID, so it was like a roller coaster ride. But professionally speaking more or less I think, and otherwise also you know God's been kind, so ठीक है चल रहा है, अच्छा चल रहा है. No, because I've been reading and I for my second question I had it written down. It says Vikrant Mase is on the wish list of all leading filmmakers today. And then that's a terrific headline to have written about yourself. This girl called Priyanka Roy from the Telegraph has written it 3 days ago. I remember. I saw this. ये 2-3 दिन पहले आया था. And I read it. She was very kind. I think not every, but a few. But let's see. She's being generous. नहीं भाई, I will tell you this also. एक ही headline नहीं है, मैं 2-3 लेके आया हूँ. मैं बोला आप बोलोगे ऐसा humble सा कुछ, मैं बताता हूँ. So there's another headline which the Quinn says is now are we competing with like is Vikrant Mase the next Radhika Apte for the OTT? Yeah. मतलब वो तो there's a small little banter that's between us. So it was something that all of us thought, oh, you know, this is something that you know we should even capitalize on because it started off in such a way. कि जब पहली फिल्म आई कार्गो आई, फिर उसके बाद डॉली किट्टी आई, फिर देन यू नो बातें शुरू हुई, मर्मर्स शुरू हुए कि अच्छा अरे ये तो नया राधिका आप्टे, एंड देन गिन्नी वेट सनी केम, दे लाइक अरे ये तो पक्का राधिका आप्टे, एंड देन यू नो नेटफ्लिक्स एंड ऑल ऑफ अस सैट बैक एंड वी लाइक यू नो व्हाट गाइस यू नो पीपल आर ऑलरेडी सेइंग इट, लेट्स मेक द मोस्ट ऑफ इट. सो इन फैक्ट जस्ट लाइक अ फ्यू मिनट्स अगो लाइक एन आवर अगो वी ड्रॉप्ड यू नो विक्रांत मैसी इन फीचरिंग राधिका आप्टे or something for Netflix that we've done. So I'm sure you'll see it. Damn cool. Bhai, lekin na, it's a list. You take a list and you sit down, right? You say, achha, theek hai, Hotstar pe bhi kholte hain, toh Vikrant mili jayega. Amazon pe, chalo, Nawab ko dhoondne mein time lagega, but Nawab bhi hai, Made in Heaven ke andar for everybody. And I'm going to come to Nawab a little later. And there is also, wahan chale jao Netflix pe, toh 2-3 cheez padne hain. हाँ, so how is it to be navigating through OTTs like looking at yourself and then picking things? अच्छा ये नहीं तो ये चलो मेरा ही कुछ देख लो. नहीं यार, that's really sweet of people to you know एक हौसला अफजाई जो कर रहे हैं लोग, you know ये एक बहुत अच्छी feeling है. मतलब हमेशा चाहते थे ऐसा हो कि लोग you know आपका काम पसंद करें, आपकी हौसला अफजाई करें, लेकिन जब वो होता है तो वो sink in होता नहीं है, you know. But as far as it's in your head, you know, you romanticize it and you work towards it. But when it's happening, it actually, it's difficult to sort of fathom it because you're not seeing it, you know, from the other person's point of view. But with regards to OTT, matlab, I've been doing it like, I would say for the last 4 years now. 4 saal to main kar hi raha hu. And it's really heartwarming ki log ab baith ke, you know, cheeze dekh rahe hain. Phir chahe wo broken but beautiful ho Balaji pe ho. फिर या फिर क्रिमिनल जस्टिस हो हॉटस्टार पे, या फिर यू नो मिर्जापुर हो अमेज़न पे, या फिर फिल्में हो मेरी जो नेटफ्लिक्स में. आई एम वेरी वेरी हैप्पी, एज आई सेड यू नो इट्स वेरी हार्ट वार्मिंग कि अभी यू नो घर पे बैठे हैं, लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स भी आते हैं, नेबर्स आर सो एक्साइटेड, माई बिल्डिंग नेबर्स आर लाइक वेरी वेरी एक्साइटेड. द अदर डे मैं अंदर किचन में कुछ काम कर रहा था एंड मेरे को आवाज़ आ रही थी सामने वाली बिल्डिंग से, गिन्नी वेट सनी देख रहा था कोई. it's lovely, you know. It's a very heartwarming feel. When we've looked at the kind of choices you've made in terms of the kind of projects you've picked, there's also the Death in the Goonj, and there is also Ram Prasad Ki Tehri. I remember, aaj 21 October hai. Ek saal pehle 20 October ko Mami mein premiere hui thi aapki film. Yes.
ये भी मुझे आप ही से पता चला, मुझे इतना पता था अक्टूबर, लेकिन 20 अक्टूबर तक ये नहीं पता था मुझे। 20 अक्टूबर 2019 को फिल्म आपकी बामी में प्रीमियर हुई थी। कमाल, बस अब उम्मीद है कि जल्दी आ जाए, थिएटर में आ जाए या किसी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे आ जाए। सो लेट्स सी। नो, सो द चॉइसेस आई वाज टॉकिंग अबाउट द चॉइसेस दैट यू हैड एंड देन यू हैड द छपाक्स आल्सो एंड द मिर्जापुर आल्सो एंड आई वाज रीडिंग समथिंग अली सेड रिसेंटली अबाउट हाउ इट फील्स लाइक अ फकिंग 500 करोड़ फिल्म, यू नो। वी सरप्राइज्ड मोस्ट ऑफ द पीपल but the choices have been conscious in a lot of ways and I've been lucky also in some ways. So you know, I really don't think there is an actor like who's moved from television to films who's, you know, irrespective of whatever he or she has done, you know, on television, in a position to sit back and choose. So when I started off, you know, it was sheer luck and probably whatever I did in those auditions that got me those films. Like be it Vikramaditya Motwani's Lutera or, you know, even Dil Dhadakne Do for that matter of fact, it was such a big film. And for me to be a part of that film and crack the audition was like, oh, wow, you know. So, wo entry hone mein itni mushkil lagti hai na, shuru mein. But then I think it's a bit of both, you know, over a period of time. So today, probably, you know, compared to say 2017 or 18, I'm in a position to sit back and, you know, choose. Maybe 2 years from now, I'll be in a different position. You know, from now. So I think constantly evolve hota rehta hai, but the larger idea has always been to sort of have an array or a platter of performances. So mere zehen mein hamesha se aise hi tha ki, you know, ho sake to saal mein jo meri khud ki ek staple diet hai, something that I love doing as an actor, which is, you know, conflict, drama, you know, interpersonal human interactions or relationships. So wo chalti rahegi, but saath hi saath mein, if at all I can, you know, try venturing into areas that will also sort of, you know, give me scope to be more spontaneous or, you know, to showcase whatever I can as an actor. So, shuru ke saal to usi mein nikal gaya. Aur in fact, aisa nahi ki abhi kuch ratora cheeze badal gayi. You know, it is still the same. I'm getting good scripts. I am purely lucky because of that. Good decisions also. So, kudos. Thanks. Well done. But yaar, achhi script hai, jo writers likhte hain, uska credit unhi ko jana chahiye. Pata hai, kyunki wo scripts, the kind of scripts, for example, that I'm doing in 2021, like I am sitting back and I was sitting and talking to my family the other day saying, ki, you know, I am so lucky to get those scripts. Gandhidu is done filming. Sorry? I haven't even started filming for those. Oh yeah? Shooting bhi shuru nahi ki hai. I have signed a few and I was just sitting and talking to my family saying, ki, I'm very lucky kyunki ek writer or producer or director jab aapse aane se pehle baith ke aapke baare mein charcha kar chuke hote hain. You know, जो प्रोड्यूसर बैठा होता है या बैठे होते हैं और डायरेक्टर और राइटर ये सब बैठ के आपको अप्रोच करने से पहले एक बार उनकी अगर आपस की इंटरेक्शन होती है और वो ये एक डिसाइड करते हैं कि, you know, what एक काम करते हैं, हम ये कहानी विक्रांत के पास ले जाते हैं, that itself is such a big amount of respect. You know, for them to come to you with scripts that are like mind blasting. I am like, for example, like for me to start the year with Santosh Sivan is something which I had never thought I would. And only a fool would say no to a script like that. Yeah, true that. So it's a mix of both. To the people watching this, and I'll come back to another question I had from something you've said. 2018 mein hamare paas ek choti si humne idea likha tha aur ek basic pilot sa likha tha ek episode ka. And me and my co-writer were like, yaar, is character ke liye Vikrant se baat karenge. 15 din ke andar pata nahi kahin se pata chala ki idea approve ho gaya Amazon pe. Aur hum promotion kar rahe hain. I'm telling my co-writer, yaar, main Vikrant ke saath shoot kar raha hun, main aaj unko bataunga. And I told you, भाई बढ़िया script लिखी है आपने, बोला आजाओ घर आजाओ बात करते हैं. And then Made in Heaven's teaser trailer comes out later that year, and then the series comes, and then I binged it within 3 days, and I'm calling Srishti and saying, यार तूने बताया नहीं कि, and I knew somewhere that Nawab का establish हो रहा था ना जब character था, मैंने उसको phone करा था, मैंने बोला था यार मैं अभी third episode पे हूँ, बंदे का character establish हुआ, but मेरे को कहीं ना कहीं लग रहा है कि अलंकृता शायद इन्हें ले ले. And then by the end I'm like, अच्छा, you guessed it right. मतलब अलंकृता का नाम देख के you thought right. So two things in this question. One is, how do you read and take up that character? What do you go back in reference to? And two, for people who are watching this, in Zoya's and Reema's scripts in Made in Heaven, shit just said sexy. So it didn't mean like what kind of sex. So how elaborate a director will go into and produce that sex scene will not be determined and known to the actors also. So how was that reading and how did you? I don't know anything about this. Like, is this what actually happened? Like, she just written this a scene. Made in Heaven. I don't know how you guys got the
translative on-foot script. See, it was Alankrita, you know, and Made in Heaven for me, unfortunately, was such a short collaboration. It was just a one-day collaboration. So Alankrita had called me like a couple of weeks ago and she told me ki this is what we are doing. And I said, okay. Kyunki wo to mujhe batati hai ki hum ye kar rahe hain. So, but when we were there, I think it was very well etched out, you know. Everything was very well etched out. So maybe in the screenplay, first or second or third draft, maybe they'd just sort of written a one line or a one word for it. But when I shot for it, you know, everything was so detailed. Like, to an extent, even the caress on his cheek, which you know, you must have noticed, was a part of the script. And Alankrita as a director, and especially with regards to, you know, like interpersonal relationships or intimacy in some way, she specializes in that. Obviously, yes, obviously, you know, there is that initial glitch in your head that, you know, you've never kissed a guy before. And, you know, you will be doing it, especially in front of the camera. Or wo dusre kamre mein 50 log baith ke dekh rahe hain aur andar hi jahan pe aap shoot kar rahe hain wahan pe 8 log khade hue hain. So before you get into that, you know, intimate space or each other's, you know, space enough to, you know, cause any form of discomfort, wo mentally rehta hai. But when you're there at it, I think after the first few seconds, like say maybe 4 or 5 seconds, then, you know, it completely, you know, just vanishes. It was not aisa nahi tha ki, you know, hai main ladke ko kiss kar raha hu ya ye kar raha hu, because agar hum hi kahin na kahin agar aisa sochenge aur pretend play karenge to fir, you know, I don't think we deserve to be in a position to speak such sensitive stories. You know, none of us were feeling awkward. In fact, we all believed in that love story. We also, you know, there were larger stories being told simultaneously. Quite an experience. So the question I wanted to derive from your last to last answer is actually something I was speaking to recently about with Radhika Madan. Mm-hmm. You know, for somebody who's done about 5, 6, 7 years of TV. Yeah. और ये जो audiences हैं शायद उनको नहीं पता हो तो मैं उनको बता देता हूँ कि एक टाइम पे आज से 10 साल पहले टीवी और सिनेमा का बड़ा डिवाइड था. एक अनसेट रूल टाइप चलते थे कि टीवी टीवी वाले होते हैं और फिल्म फिल्म वाले होते हैं. नहीं, वो अनफॉर्चुनेटली वो सिर्फ एक परसेप्शन और माइंडसेट था. अच्छा. क्योंकि हाँ वो था. ये बहुत अच्छा पर्टिनेंट पॉइंट बताया आपने कि ये कोई फिल्म एक्टर अगर आप उसको टीवी पे देखते थे तो ऐसा लगता था कि अच्छा इसको भी फिल्में नहीं मिल रही है इसलिए ये टीवी कर रहा है बेचारा घर चलाने के लिए. मंथली पे आ गया बेचारा. हाँ, मंथली पे आ गया. बट अगर आप देखें तो 15 साल से या 16 साल से सिनेमा के सबसे बड़े ए-लिस्टर्स भी टेलीविजन पे काम कर ही रहे हैं. फिर चाहे वो जज हो या होस्ट हो या फिर कुछ भी हो, वो दे हैव समवेयर डाउन द लाइन रियलाइज द पोटेंशियल ऑफ टेलीविजन एंड दे हैव बीन ऑन टेलीविजन सिंस लाइक से एटलीस्ट 15 साल से तो मुझे खुद ही याद है. बट ये एक माइंडसेट था हमारा तो वो अनफॉर्चुनेट था. और बट क्योंकि उस वाले ट्रांजिशन के लिए ना भाई क्या है कि फिक्शन से नॉन फिक्शन कुछ टाइम के लिए करके हम आ गए. यू आर राइट. व्हेन आई थिंक अबाउट इट फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव आई एम लाइक हां ट्रू. यू नो आई टिक्ड ऑफ ऑल ए-लिस्टर्स इन माय हेड एंड ऑल ऑफ देम आर ऑन टीवी. इनफैक्ट सम ऑफ देम ऑन रेपिटेटिव आईपीस डूइंग मल्टीपल आई डोंट नो हाउ मेनी सीजंस नाउ दोस आर एट एंड डिफरेंट चैनल्स. मतलब इधर भी एवरीवेयर बिकॉज़ टेलीविजन से बड़ा मीडियम है नहीं और मुझे नहीं लगता कि अगले 50 साल तक भी होगा. करेक्ट. रीच नहीं है ना वैसी. तो मैं वही सोच रहा था कि देन स्विच करना कठिन था क्या या कास्टिंग में इनहिबिशंस थी क्या, लोग क्या बोले जब आप टीवी से फिल्म में आ रहे थे. यार मैं बिल्कुल ग्रेसफुली ये कंसीड करूंगा कि मुझे इतनी मेहनत करनी नहीं पड़ी जितनी आमतौर पर लोगों को करनी पड़ती है. क्योंकि मेरी शुरुआत ही इस शहर में हुई. मैं बंबई का हूँ सबसे पहले. ठीक है, मेरे माता पिता बॉम्बे के हैं, मेरे दादा दादी नाना नानी सब मेरे घर के आसपास ही. तो एक एक वो जो सिक्योरिटी होती है जो आप एक दूसरे शहर से कोई आता है तो वो फैमिली तो हमेशा थी ही. यू नो वो घर हमेशा एक था ही. एंड तो इतनी मेहनत मुझे करनी इसलिए नहीं पड़ी क्योंकि शायद एक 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 सपोर्ट सिस्टम मेरे पास ऑलरेडी था. एंड ऑल्सो बिकॉज 10 years ऑफ टेलीविजन यू नो कहीं ना कहीं मुझे लोगों तक ऑलरेडी यू नो बालिका वधु की वजह से स्पेशली लोगों तक मैं पहुंच चुका था. बट अगेन आई विल कंसीड क्योंकि लुटेरा वॉज एक्चुअली द first proper film audition I had ever given. What I mean to say is ki transition mushkil tha but itna bhi nahi tha.
So I cannot say that, you know, I've struggled a lot. I've also been lucky. वैसी फिल्म आना भी नसीब की बात होती है. करेक्ट. दिल धड़कने दो आना भी नसीब की बात होती है. या मेरी मेरी जब अलंकृता के साथ पहली कोलैबोरेशन थी लिपस्टिक अंडर माय बुरखा, वो भी मेरा नसीब ही था. यू नो आई क्रैक द ऑडिशन, फेयर इनफ. यू नो आई विल नॉट टेक दैट अवे फ्रॉम माय सेल्फ. बट देन टू बी अ पार्ट ऑफ अ स्क्रिप्ट विच इज रिटन, यू नो, इवन बिफोर यू केम इन बोर्ड एंड देन यू गेट अ चांस टू बी अ पार्ट ऑफ दैट स्क्रिप्ट, इट्स प्योर लक. या no, and another thing I realized while talking to Radhika is that you realize when the script comes to you when you've done TV. Because in TV, scripts come to you maybe 10 minutes before you say you're about to. हाँ, गर्मा गर्म उसको हम लोग बोलते हैं गर्मा गर्म script. तो वो और ऐसे होता था कि हर set पे Xerox machine होती थी, ठीक है? तो वो जब photocopy निकलती थी अंदर से और वो निकलते ही staple होते ही actor के हाथ में ना, तो कभी कभी इतना गर्म गर्म पड़ता चला था कि भैया रुक तो जाओ, ink तो सूखने दो. Right. And but then, because these are great times, you know, and also for, and you know, I have never been, you know, a subscriber of dichotomizing different mediums, TV actor, film actor, theater actor. Wo actor actor hota hai yaar, wo jaise main perception ki baat kar raha hu. Just a random fanboy moment to Lutera. Main apne research team se baat karte karte, mera bhai bhi tha saath mein, to bola yaar Lutera mein jab Vikram ka character marta hai, mereko bura lagta hai yaar. And I was like, हाँ यार ये बात तो सही है, मेरे को भी बहुत बुरा लगा था. I mean, अब कश्मीर में क्या ही कर पाएंगे बेचारे, वो भी बहुत intelligently weave हो गया है वहाँ पर सब text, but then it was just very sad. Sorry, मैं समझा नहीं, क्या क्या क्या? Essentially, your character dying, and what can Ranveer do? You know, I mean, he's trying to do whatever he can do. True. But because the landscape is such, he can only do so much. And his वो condition ऐसी है बंदे की, उस character की. तो यार मतलब उसको भी गोली मार देते ना? हाँ, वही तो. मतलब वो भी क्या करे, वो किस किस को क्या क्या करे. आई कैन वेरी, यू नो, बेशर्मा की तरह मैं कह सकता हूँ कि वो जो पूरी चेस सीक्वेंस थी यार, जो श्याम कौशल जी ने शूट की थी, यू नो, इट वाज इनक्रेडिबल. मतलब मैं डीडू बिट्स ऑफ इट आल्सो इन क्रोमा, व्हिच इज अगेन अ डिफरेंट लाइक स्टोरी ऑल टुगेदर. ओह, यू नो क्वाइट अ लॉट. या आप जब असिस्टेंट होते हो ना, तो आप बरसोवे के वही गलियों में घूम रहे होते हो जहां पर आप लोग घूमते हैं. अच्छा. या शायद आप नहीं घूमे होती. सर, मैं वर्सोवा की पैदाइश हूँ सर, तो जिन गलियों में आप घूम रहे हो मेरा घर है. तो जिस आरामनगर की आप बात कर रहे हो, वो आरामनगर मेरा घर है. मतलब वहां पे हम बचपन से क्रिकेट खेलते हैं. नहीं, ऑफ कोर्स नहीं, हम पीछे जाके यारी रोड पे या वर्सोवा इनलैक्स के वहां पर क्रिकेट खेलना इज अ रेगुलर. इनलैक्स इज राइट हियर, मतलब ये बगल में. हाँ, तो मैं समझ गया आप कहाँ रह रहे हो. So essentially scrumptious and like that's meeting points and those are like just spots. मैं वहाँ नहीं इतना रुक पाता, जा पाता, but हाँ, obviously so it's a landmark, तो सबको पता है कि scrumptious से right लेके आते हैं घर. Anyways, so the point I was getting at is that characters जो मर जाते हैं वो भी बड़े कर रखे हैं आपने. हमारी research team लिख के आई थी, मैंने बोला यार ये क्या सीन क्या है विक्रांत का, बबलू भी, मतलब क्योंकि काफी लोग काफी दुखी हैं. Spoilers ahead for people who I know they know that I'm going to talk about Mirzapur. So spoiler कुछ नहीं है यार, मिर्जापुर 1.5 साल पहले आया और जिसने अब तक देखा नहीं है तो मतलब लानत है. गलत है. हाँ, मतलब मैं श्रिया को भी बोल रहा था कि अब ठीक है, तेरी मीम बन चुकी है यार, सबसे पॉपुलर मीम ही है, तू लेटी हुई है, खून निकल रहा है, वही तेरी मीम है, क्या उखड़ ली. हाँ, तो she was also like, हाँ यार, but like season 2 is bigger and like people are anticipating. So I'm like, चल ठीक है, मैं विक्रांत से पूछूंगा. So how does it feel? एक तो I'll get that the second cool part of this question, but what is it like to know that your character ka arc mein there is an end which is dead? I think it's an advantage. It's always an advantage. You know, when it comes to just a storytelling format, to matlab usse complete arc aapko mil hi nahi sakta hai. Correct. And if at all you can create whatever space or gather people's attention in those 2 hours, your sense of loss is something which will always, you know, benefit you as an actor and as your character. Yeah. फिर चाहे वो आनंद हो या फिर ऐसी, हमने कितनी सारी फिल्में देखी हैं. These are classic examples, you know, case studies हैं ये, you know, and every actor कहीं ना कहीं aspires to have a full wholesome arc. चाहे फिर वो डेथ इन द गंज हो, मिर्जापुर हो, लुटेरा हो, या फिर और भी जो चीजें मैंने की हैं, उसमें it's wonderful, you know, I love dying. मुझे रुलाने में मजा आता है लोगों को. मैं मतलब
एक ऐसा कह सकते हैं मतलब व्हेन आई एम रीडिंग अ स्क्रिप्ट और अगर कैरेक्टर मरता है ना उसमें तो कहीं ना कहीं मेरा एक एक एक, एक स्पेशल अटेंशन मेरा उधर जाता है कि ओ अच्छा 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 ऐसा है ये मैं कर चुका हूँ ये मेरे को आता है हाँ ये मुझे आता है और ये मैं करना चाहता हूँ बिकॉज आई लव इट यू नो व्हेन पीपल लाइक फॉर एग्जांपल मिर्जापुर की अगर बात करें मैं पिछले 1.5 साल से मुझे आप माने ये नहीं मैं बिल्कुल एग्जैजरेट नहीं कर रहा हूँ कम से कम मुझे दिन के कुछ 100 मैसेज आते हैं कि मिर्जापुर में आप मर क्यों गए आप क्यों मर गए आप आपके बिना मन नहीं लगेगा तो मतलब यू नो फिर ऐसा लगता है कि अच्छा ठीक है वो जो पूरा एक सीजन एक्चुअली आप कर गए तो मतलब कुछ ना कुछ सही किया है यू नो दैट वाज द आइडिया टू इवोक दैट सेंस फ्रॉम दोज ऑडियंसेस यू नो नहीं कहीं ना कहीं बबलू ही एक्साइट करता है बबलू ही टर्निंग पॉइंट भी है एक तरीके से यू नो नहीं ऐसे नहीं कह सकते बबलू ही बट अनप्रेसिडेंटेड था इट वाज अनइमेजिनेबल बिकॉज अगर एक क्लासिक स्टोरी खाचे के हिसाब से अगर बात करें सिंस यू आर अ राइटर ब्रैकेट के हिसाब से अगर बात करें तो एक इनिशियली आफ्टर 3 एपिसोड्स और 4 एपिसोड्स पीपल वर और आई वुड से 80% ऑफ द पीपल वर एंटिसिपेटिंग बिकॉज एक क्योंकि इट्स सो डन एंड डस्टेड ट्राइड एंड टेस्टेड कि अच्छा गॉडफादर की तरह होगा इसका कुछ लेना देना होगा नहीं ये तो बेचारा IAS में जाना चाहता है बट ये क्राइम की दुनिया में घुस जाएगा एंड लोगों को वही लगा था कि अरे ये बेचारे को बबलू को आगे चल के यू नो सीजन 2 में बबलू संभालेगा बट देन वी हैड समथिंग एल्स इन माइंड तो इट वाज अ शॉकर एंड फॉर पीपल टू आई रिमेम्बर यू नो मैंने कुछ लोगों के साथ देखा था पहली बार एंड दे वर स्टन्ड मतलब चीखें निकल गई थी लोगों की एक तो ऑब्वियसली तो विजुअली इतना वो है डिस्टर्बिंग है बट वो एंटिसिपेट ही नहीं किया था लोगों ने And I think that worked for the series overall. That was the target, you know. Ki, again, as I said, to evoke that sense from the people. And it worked wonders for me. No, so, good stuff. While I was writing my questions, I was like, ye OTT ke vada pav ban chuke hain, Vikrant. Kaafi alu. Haan, khalo. Alu, yeah, alu. Khabat khalo. Vada pav nahi, alu. Vada pav mein bhi alu jata hai. Idhar sabzi mein bhi alu jata hai. Rice mein bhi alu jata hai. Fast food mein bhi jata hai. So, alu. चाइनीज में भी कुंग पाओ पोटेटोज बनते हैं आई एम वेरी हैप्पी आई एम वेरी हैप्पी टेल मी अ लिटिल अबाउट ग्रोइंग अप इन बॉम्बे हाउ हैज इट चेंज्ड व्हाट हैज इट डन टू यू डज इट अर्बनाइज यू एंड देन यू काइंड ऑफ ग्रो यू नो इन फैक्ट इट्स द अदर वे अराउंड यू नो वर्सोवा यारी रोड जो इलाका है मेरा स्कूल भी यही है मेरा बचपन इधर ही बीता है तुम यहीं के हो तो तुम्हें पता होगा कि एक वर्षों का गांव भी है फिर उसकी उस तरफ मड आइलैंड आ जाता है तो ये जो दुनिया है वर्सोवा की स्पेशली यू नो जिस इलाके में मैं रहता हूँ दैट इज एक्चुअली अ स्मॉल टाउन इन इटसेल्फ यार तो वो बॉम्बे जैसा साउथ बॉम्बे तो बहुत दूर की बात है वो बैंड्रा बॉम्बे जैसा भी नहीं है तो एक स्मॉल टाउन जाम है यहाँ पे और ये जब मेरी मंगेतर पहली बार आई थी यहाँ पे तो उन्होंने मुझे कहा था कि यू नो नो वंडर यू आर नॉट लाइक अ बॉम्बे किड बिकॉज This place in itself is like a small town. Correct. So, it's actually more Bollywood than Juhu, I would call it. I've always said that. More Bollywood than Juhu? भाई आप रस्ते पे उतरो आपको सामने चलते चलते थिएटर परफॉर्मेंस हो सकती है क्योंकि मेहमान खड़े हुए हैं वहां पर आप पीछे लीपिंग विंडो चले जाओ वहां पर आपको एक नरेशन मिलेगा ही मिलेगा आप नीचे चले जाओ तो अलग बात है तो मतलब आई एम टॉकिंग अबाउट 90s ये तो अर्ली 2000s में 2003-04 के बाद बरिस्ता और ये सब जब शुरू हो गए थे तो मतलब मैंने बरिस्ता जाना छोड़ दिया था क्योंकि हर टेबल पे एक फिल्म बन रही होती थी तो बट माई वर्ल्ड वॉज वेरी डिफरेंट बिकॉज मैं वही बाहर का आया नहीं हुआ था यहाँ पे मैं एंड मेरे लिए तो ये सब कुछ है यू नो फॉर मी टू गो फिशिंग विद माई फ्रेंड्स इन देयर फिशिंग बोट्स इज समथिंग वेरी नॉर्मल तो वर्सोवा बीच पे जो रॉक्स लगे होते थे हम बचपन में उनको ट्रैक करके हमारे लिए ट्रैकिंग होती थी ट्रैक करके जाते थे या आरामनगर में जब आरामनगर पूरा तैयार भी नहीं हुआ था तो वहां पे हम लोग अपनी BMX बाइक्स ले जाके डर्ट बाइक करा करते थे तो इट्स नॉट बीन लाइक एनी अदर बॉम्बे किड्स जर्नी आई वुड से इट्स बीन वेरी जेनेरिक वेरी सिंपल यू नो मैदान में खेल रहे हैं घुटने छिला रहे हैं पूरा पूरा दिन धूप में मतलब काले होके आ रखे हैं मतलब एक और यू नो एंड आई एम वेरी फॉर्चुनेट दैट वे बिकॉज आई एम स्टिल हियर इज बिकॉज वो एक चार्म जो है ना वर्सोवा का वो आज भी है यहाँ पे ब्यूटी ऑफ दिस प्लेस इज एंड आई रियली डोंट नो इफ दिस इज द राइट प्लेटफॉर्म टू स्पीक अबाउट इट और द राइट मोड टू स्पीक अबाउट इट बट
मैं बहुत प्राउडली ये कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पे मंदिर मस्जिद जो है, जो यू नो दैट राइट इन द फ्रंट ऑफ इट, राइट इन फ्रंट द एंट्रेंस टू यारी रोड इन वर्सोवा विलेज, तो वो मस्जिद आपका 1926 में बना था. करेक्ट. वो मंदिर आपका 1921 में बना था. एंड इट इज अ सिंबल ऑफ यूनिटी. तो मतलब मेरे घर से अभी मेरे बगल में चर्च है, मेरे बगल में एक दरगाह है, तीन मस्जिद है और 5-7 मंदिर है. तो वो जो कोहिसिवनेस है ना यहाँ की, वो चाहे कोली हो, मराठी हो, मुस्लिम हो, हिंदू हो, पंजाबी हो, या फिर वो एयर इंडिया वाले हो जो एयर इंडिया कॉलोनी में रहते हैं, वी ऑल लिव्ड टुगेदर इन सच इनक्रेडिबल हार्मनी दैट आई फील वेरी प्राउड टू से कि 93 में जब माहौल काफी खराब था, सो देयर वर अ लॉट ऑफ एलिमेंट्स फ्रॉम द आउटसाइड हु एक्चुअली वांटेड टू गेट इट, बट यहाँ पे कोई किसी ने किसी को आने नहीं दिया अंदर. करेक्ट. एंड इसीलिए यारी रोड जो साई गणेश मंदिर है और जो मस्जिद है वो it stands for a lot of things. It stands for unity in the real sense. तो इस जगह की बात ही कुछ और है. और यही खूबसूरती है यहाँ की यार, जब रमजान होता है तो पूरा महीना भर यहाँ पे ऐसी मतलब नहीं मिलता है भाई, थोड़ा बहुत हलीम या पाया सूप जो बढ़िया मिलता है ना, सब आपको मिलता है वहाँ पे मस्जिद के बाहर, पूरा मंदिर के बगल में, और मंदिर वाले मदद भी करते हैं. करेक्ट. तो बगल में अपनी अपनी चीजों को थोड़ा अंदर कर लेते हैं ताकि वो आप वहां पे अपना बाकड़ा लगा के कुछ बेच पाए शाम को, यू नो, शाम को इफ्तारी के पहले. और जब यहाँ पे पंडाल लगता है तो वो मस्जिद वाले मदद करते हैं यहाँ के कि चलो माता का पंडाल अब तो नहीं लगा इस साल नवरात्र में, हर साल मंदिर के बगल में ही लगता है. तो वो इट्स सो वंडरफुल, यू नो. मैं क्यों जाऊँ यहाँ से छोड़ के. तो बॉम्बे यस, बिसाइड यारी रोड, लाइक यू नो आई हैव माई एक्सटेंडेड रिलेटिव्स आल्सो हियर, सब यहीं पे हैं, चाचा चाची मासी मामा सब यहीं पे हैं. तो ये तो मेरा घर ही है. तो यू नो चाहे फिर वो जो लैंडमार्क एरियाज हैं, चाहे जो मतलब बाहर से लोग आके देखते हैं, गेटवे ऑफ इंडिया, जुहू बीच, या फिर चौपाटी, गिरगांव चौपाटी, तो ऑल ऑफ दैट इज माय होम. तो मतलब यू नो आई हैव स्पेंट एन नंबर ऑफ डेज एंड मोमेंट्स एंड टाइम्स एट दीस प्लेसेस. व्हिच इज योर फेवरेट? मतलब मैं विल्सन कॉलेज में पढ़ा हूं, तो हमारा अपना मतलब यार, आई हैव ऑलवेज बीन एन एडमायरर ऑफ योर कॉलेज यार. क्या कंस्ट्रक्शन है उसकी यार, इनक्रेडिबल. बट माय फेवरेट इज गेटवे ऑफ इंडिया, ताज. सो आई रिमेम्बर रात को हम लोग जाते थे, नई नई गाड़ी चलाना सीखा था मैं, और मैं अपनी गाड़ी, तभी मेरे पास थी नहीं जब सीखा था, तो अपनी गाड़ी थी नहीं, फादर की थी, लेकिन वो टाउन लेके जाने में मतलब हिम्मत नहीं होती थी. Correct. तो एक फ्रेंड की गाड़ी होती थी, वही चलाता था मैं, मारुति जेन. एंड हम लोग वहां जाते थे रात को, फिर बूस्ट लेते थे रेडियो वन लेन के सामने. हाँ, रेडियो वन के यहीं पे ही, रेडियो वन के बाहर ही. तो बूस्ट वहां पे लेके, कॉफी वहां पे लेके, अपना बैठे हुए मजे कर रहे हैं, फिर बाद में फिर खाते पीते आए, फिर यू नो बड़े मियाँ चले गए, फिर वो करते करते फिर प्रॉपरली सुबह दूध वाले के साथ वापस घर आ रहे हैं. तो मतलब I've had all of that. नया नया रिक्लेमेशन बन रहा था मुझे याद है, और मेरे दोस्तों के पास गाड़ियां थी, तो हम लोग रात को वहां पे गेड़ी मारने जाते थे यार. मतलब खाली था ना तब तक, सीलिंग खाली था, और वो आधा भी बना हुआ था ना बस, तो भी उतना भी बहुत था. इतनी चौड़ी सड़क पे मतलब आप 100 तक 120 तक गाड़ी लेके जा रहे, मतलब वाह कमाल है. तो ऑल ऑफ दैट यार, ऑल ऑफ दैट, इट्स माय लाइफ. आई रियली डोंट थिंक आई कैन लिव एनीवेयर एल्स बिसाइड्स बॉम्बे. नहीं, इट्स वेरी ट्रू. आई थिंक व्हाइल टॉकिंग टू यू आई रियलाइज कि कई लोग ऐसा बोलते हैं कि न्यूयॉर्क इज नॉट लाइक एनी अदर पार्ट ऑफ अमेरिका दैट यू वुड हैव गॉन टू. मैं बोलता हूं बंबई आइए, बंबई इज नॉट लाइक एनी अदर पार्ट ऑफ इंडिया दैट यू वुड गॉन टू. You know, New York का example जो आप मुझे दे रहे हो, I have always said this after I've come back from New York. I know a lot of people would dislike this, but my friends and I were just sitting and chatting, and I just told them one day, you know, कि I prefer Bombay over New York any day, any given day. यहाँ पे आपने भूखा नहीं मर सकता भाई. Absolutely. वहाँ पे weekday पे आप शायद भूखे मर जाओगे. वहाँ पे मतलब शायद मर जाओगे. वहाँ पे आपको चिकन और राइस मिल जाएगा ट्रक का, उसके लिए भी आपको 10 ब्लॉक दूर जाना पड़ेगा. बट यहाँ पे बॉम्बे में कभी भूखा नहीं मर सकता आदमी. यार 2018 में जब आपसे मिल रहा था, तो आई लाइक टू रिसर्च अ लिटिल बिट, इवन प्रमोशन के लिए, भले मतलब यू नो 3 मिनट के स्केच के लिए मिले हम आर्टिस्ट से, बट तो मैंने बोला यार ये कैथलिक लड़का इतनी बढ़िया हिंदी बोल रहा है, सो इज दिस अ रब ऑफ फ्रॉम शीतल? बिकॉज व्हाइल रिसर्चिंग अबाउट यू आई वाज लाइक, अच्छा शादी होने वाली है, एंगेजमेंट तो पक्का कर दी है, बट इतना न्यूज में नहीं डिवल्ज कर पाया. सही में उसका इन्फ्लुएंस है, लेकिन इतना नहीं है यार, इतना क्रेडिट नहीं देता मैं उसको. हाईलाइट भी हिंदी में लिखे हुए हैं, तो मैंने बोला उनका रब ऑफ है कि आपका? और नहीं, मेरा नहीं है यार.
मतलब फादर क्रिश्चियन है मदर लेकिन सिख नहीं है अब, और क्योंकि वो क्रिश्चियन है तो वो ऐसा तो नहीं है कि हिंदी नहीं बोलते तो हम लोग हिंदी, और माय फैमिली इज अ क्लासिकल एग्जांपल ऑफ यू नो सेक्युलर इंडिया इफ इफ आई कैन से. सो माय मदर इज अ सिखनी मैरिड टू अ सिख, मैरिड टू अ क्रिश्चियन. माय मदर सिस्टर इज आल्सो अ सिखनी मैरिड टू अ मुस्लिम. माय बुआ हैज मैरिड अ सरदार, अ क्रिश्चियन गर्ल हैज मैरिड अ सरदार. तो मतलब इट्स इट्स द मोस्ट ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन यू विल फाइंड इन माय फैमिली. सब है यहाँ पे, गुजराती भी है मेरे खानदान में, मेरे खानदान में गुजराती भी है. तो मेरी मेरी जो चाची की लड़की है, जो मेरी फर्स्ट कजन है, उनकी शादी गुजराती से हुई है. तो रिलीजन इज नॉट समथिंग, एंड आल्सो आई थिंक अ लॉट ऑफ क्रेडिट गोज टू माय माय पेरेंट्स फॉर इट, बिकॉज़ वो भवंस कॉलेज के पढ़े हुए हैं, सेंट लुइस की पढ़ाई है मेरी मदर की, मेरे फादर सेंट जेवियर्स के पढ़े हुए हैं, एंड यू नो उन्होंने पढ़ाई लिखाई उस वक्त की, एंड दे रियलाइज्ड ही ऑल ऑफ दिस इज समथिंग व्हिच इज नॉट your identity or not the driving factor in anyone's life. तो वो है मतलब culturally अपनी चीजें करते रहते हैं वो, और religiously जिसको जो करना है वो करते रहते हैं, but overall I think there is not one thing that dominates our family. नहीं आपकी शादी हो गई ना, या engagement के फोटो तो देख लिए थे मैंने. नहीं मेरा रोका हुआ है, मेरी शादी बस अब होने वाली है बहुत जल्द, वो हो जाएगी बहुत जल्द यार, ये लॉकडाउन ने पूरा आगे पीछे कर दिया सब कुछ. हमने भी ऐसे कुछ करना पड़ गया है. हाँ सेम सेम आगे पीछे हो गया. हाँ जी हाँ जी, मेरी बंगाली से हो रही है, वो है बिहार बंगाली से हो रही है मेरी. देखो मेरी हिमाचली से हो रही है. अब मैं क्रिश्चियन लड़का मतलब, और नॉट जस्ट क्रिश्चियन मतलब, मैं तो बिकॉज हमारे यहाँ पे फादर की लीनियज मानी जाती है और डोमिनेंट वही होता है, इज गेटिंग मैरिड टू अ हिमाचली ठाकुर, राजपूत, मतलब कमाल है. नहीं अलग है भाई, यही है मजा इंडिया का. मजा है यार एक मामी के कॉन्वर्सेशन में. पता जब लोग पूछते भी है कि अरे तुम, क्योंकि ये बहुत कॉमन सवाल है, लोग पूछते हैं कि यार तुम क्रिश्चियन हो तुम हिंदी इतनी अच्छी कैसे बोलते हो, एक्चुअली मेरे पास जवाब होता नहीं है, तो आई एम लाइक हाँ बस बोल देता हूँ मैं यार, मतलब ये कैसी बात है, ये तो हमारी भाषा है यार हिंदी, तो मतलब फिर वो चाहे किसी भी घर पे आप पूजा करते हो या चर्च जाते हो या नमाज पढ़ते हो, उससे क्या लेना. इंटरेस्टिंग जर्नी मैन, आई थिंक वही बात है कि जर्नी की बातें हो रही है तो इतने से कम समय में नहीं होंगी, तो वो जर्नी करते करते करेंगे गाड़ी में बैठ के. एब्सोल्युटली, चलिए मजा आया भाई बात करके, इट्स बहुत अच्छा लगा यार, थैंक यू सो मच. Lovely, lovely chatting. Lovely chatting. Talking on the Bombay journey. All right. Yes. Please come back. Drop a message and let's catch up. Let's schedule another one really quick. Right, for sure. क्योंकि बंबई वाली बातें तो बाकी हैं अभी. खाना करना है हमें बैठ के उतर के. कई सारी चीजें हैं. करते हैं. We'll do that. We'll spend half a day together. Don't worry. चलो done है जी. Thank you. Take care. Thanks a lot. Bye.